से रामायण का पुनः प्रसारण स्टार प्लस पर हुआ है, तब से सुनील लहरी जी शो से जुड़े इंटरेस्टिंग किस्से कहानियां एक एक करके शेयर कर रहे हैं और उनके ये किस्से और कहानियां फैंस को भी काफी पसंद आ रहे हैं। लेकिन अब की बार सुनील लहरी जी ने शूटिंग के दौरान का एक ऐसा मजेदार किस्सा अपने फैंस के साथ शेयर कर डाला है, जिसे सुनकर हर कोई हंस हंस कर लोटपोट हो रहा है। और हमें यकीन है इस बात का कि जब आप भी खुद सुनील लहरी जी की जुबानी इन किस्सों के बारे में सुनेंगे तो आप भी अपनी हंसी कंट्रोल नहीं कर पाएंगे। एक तो उन्होंने धोती के कच्चे रंग का किस्सा सुनाया कि कैसे धोती का रंग उनके अंडरगारमेंट्स तक पर चढ़ गया। वहीं रामायण में खर्राटे की अनसुनी कहानी भी बताई। जी हाँ, दरअसल शो में शादी वाले सीक्वेंस के दौरान ही एक सीनियर एक्टर के अजीबोगरीब खर्राटों ने सुनील लहरी जी को इस कदर परेशान किया कि वो पूरी रात ही सो नहीं पाए। तो आइए एक एक करके आपको इन दोनों किस्सों के बारे में बताते हैं। सबसे पहले अपना वीडियो शेयर करते हुए सुनील जी ने सेट पर नहाने वाले सीक्वेंस का ही जिक्र किया और कहा कि उनकी धोती ने उनके अंडरगारमेंट्स को बर्बाद कर दिया था। नहाने वाले सीक्वेंस में मैं ये बताना आपको रह गया था कि जब हम लोग नहा रहे थे तो वो जो धोतियां पहनी हुई थी उनके कच्चे कलर थे और कच्चे कलर होने की वजह से हमारे शरीर में वो कलर अंदर लग गए। यहाँ तक कि अंडरगारमेंट्स भी जो पहने हुए थे उनमें भी वो कलर लग गए। तो आप सोच सकते हैं कि कहाँ कहाँ कलर लगे होंगे। एनीवे, आगे इस वीडियो में लहरी जी ने शूटिंग के दौरान का वो बेहद फनी सीन शेयर किया जब शादी वाले सीक्वेंस से ठीक एक रात पहले सीनियर एक्टर के खर्राटों ने उन्हें परेशान किया। पर हम आगे आपको ज्यादा कुछ नहीं बताएंगे, आप खुद ही सुनील जी के मुंह से ही सुन लीजिए इस किस्से की पूरी कहानी। इंसिडेंट है शादी का। शादी वाले इंसिडेंट में बहुत भीड़ थी, बहुत आर्टिस्ट थे और रूम की कुछ कमी हो गई थी। तो मैं अकेला था, तो मुझसे रिक्वेस्ट की कि अगर आप किसी एक के साथ में रूम शेयर कर लें तो बड़ा अच्छा होगा। मैंने कहा चलो ठीक है, क्यों नहीं। तो एक बड़े सीनियर एक्टर हैं और मेरे बड़े अच्छे जानने वाले भी हैं, तो मैंने कहा इनके साथ मैं रूम शेयर कर लेता हूँ। जब मैंने रूम शेयर किया मुझे रियलाइज़ नहीं हुआ कि उनको खुर्राटे लेने की और नींद में बोलने की आदत है। जो उन्होंने रात भर खुर्राटे लिए हैं और नींद में बोले हैं, ओह मेरी नींद पूरी की पूरी बेकार हो गई। तो मालूम खुर्राटे कैसे लेते थे? और दूसरा, नींद में पता नहीं क्या क्या बोल रहे थे, उसकी वजह से मैं नींद सो नहीं पाया। दूसरे दिन शादी का सीक्वेंस था और कहते हैं ना, शादी में आपको अच्छा लगना होता है। सोचिए मेरी नींद से जो हालत थी, ओह बता नहीं सकता। तो सुना आपने, सुनील जी ने बताया कि कैसे उन्हें सीनियर एक्टर्स के खर्राटों ने पूरी रात चैन से सोने नहीं दिया। अब सुबह नींद की हालत में ही उन्होंने शादी वाला सीक्वेंस शूट किया। लेकिन भाई अभी रामायण बाकी है, देखते हैं कि सुनील जी और कौन कौन से मजेदार किस्से फैंस के साथ यूं ही शेयर करेंगे। मगर फिलहाल आप नीचे कमेंट सेक्शन में ये बताइए कि इन किस्सों को सुनने के बाद आपका क्या रिएक्शन है।